I'm good, sir. How are you? Sir, a little bit. A little bit? Yes, sir. Sir, it's the uncertainty that prevails when you go into the interview room that maybe. Yes, sir, but there is always uncertainty what they might ask you. Okay. It's the uncertainty that what might they ask you and that you might not know, so maybe that's the thing. Yes, sir, maybe that uncertainty that what they will ask you and that you might not know, so. Yes, sir, I mean, I should not be, but it just happens, it comes from the inside. Sir, I'm not looking comfortable, you are saying? Yes, sir. I'll try to be. Yes, sir. Yeah, a bit of nervousness, I guess. Not scared, yeah. Sure, sir. You want water, you can have. No, sir, I'm good, sir. Thank you. Yes, sir. Why this beard and all this? You love this? No, sir, I don't. But, sir, in this COVID times, it's, you know, it's not unsafe to go to the salon every time you need a haircut. So I thought. No, sir. I mean, I trim it, I don't shave it. I don't use razor, I use the electronic machines which are coming in the market right now. So I use that, sir. Because of religious belief or? No, sir, not religious belief actually. But I just look good, I think, in beard, so that's why I keep it. Sir, tell me about you, sir. Sir, my name is Abhilash and I was born in Farukhabad, UP. And most of my education was done in Agra till intermediate. And then after I joined an engineering college. No, but it's all written here. Yes, sir. How the people in your society and your surroundings treat you like? So I'm a very friendly kind of person. Everyone treats me in a good way, sir. The people who live around me where I stay, they are all good to me and I'm good to them. So I'm a friendly kind of. Yes, sir, a bit. Sir. I'm a friendly kind. No, but there would be many people around me. You can get social with anyone. You don't need the whole society to get social with. You will have your colleagues. Yes, sir, but you will have your colleagues to get socialized with, I guess. So that will be nice. Sir, not any particular, but I like to watch cricket when I'm free. I watch all kinds of cricket. Yes, sir. Which you like to do it in your free time, or which you like to do in when you are. Sir, there is no anything certain that I do. Hobbies is not anything which is which is permanent. I'm talking about interest. Sir, hobbies in these during the time of my preparation, I have acquired this hobby of reading good material, good books, especially. This thing I have acquired during my. Other than course books, I like to read about. I have read about APJ Abdul Kalam and Ambedkar and all that. I like to read that type of books, which gives you some motivation, which gives you. Sir, both are good, sir. Abdul Kalam was a scientist. He was he had a scientific temper, and Ambedkar, he was into the social upliftment of the lower strata of the society. So that's why. Sir, there are many. Mahatma Gandhi, Jawaharlal Nehru, they all have worked for the upliftment of the the lower strata of the society. In current political, sir, even the I feel present Prime Minister of India, he is also working for the betterment of the. He also comes from the lower strata of the society. So he can empathize with where he have come from. So I think he is doing good in the betterment of the people, sir, especially the lower strata. What is your opinion about our Prime Minister of India? Sir, he's doing good. I really appreciate him. He is a workaholic. So he likes, since we have heard that he likes to work a lot, he doesn't
you know, he doesn't sit idle. So, how do you know that he's workaholic? So I've heard, sir, in the news and in the other thing as well, when he comes, he always say that he works for 18 hours, or I mean, that might be exaggerated, so but I think. No, sir, not everything, but he has that conviction to make you believe that he is doing something, I guess. So. Yes, sir. Ji, sir. जी सर जी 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 सर सर शायद मैं थोड़ा आपसे यहाँ पे डिफर करता हूँ. मुझे नहीं लगता कि ज्योतिबा फूले ने अंबेडकर से ज़्यादा काम किया है. आई मीन ज्योतिबा फूले ने पहले स्टार्ट किया था, उन्होंने वो बिगनिंग दी उनको कि स्कूल्स खोले लोअर स्ट्राटा के लिए, दलित वर्ग के लिए, औरतों के लिए. उनकी वाइफ जो थी, उन्होंने औरतों के लिए स्कूल खोले. तब ऐसा टाइम था कि औरतों को या नीचे वाले वर्गों को पढ़ने की अनुमति नहीं थी, तो उस टाइम उन्होंने वो पहल की. तो वो पहल बहुत ज़रूरी थी जो ज्योतिबा फूले ने करी. लेकिन एग्जैक्टली जो पॉलिटिकल राइट दिलाने वाली जो बात है, वो सर अंबेडकर ने ही उसको आगे बढ़ाया. हम पूना पैक के बारे में देख सकते हैं. यस सर सॉरी सर पॉलिटिकल राइट्स ये कि जब आप सोशल स्टैंडिंग हमारी सबकी बराबर हो, बेसिकली वो पॉलिटिकल राइट कि जब हम सोसाइटी में जाते हैं तो सबको एक जैसा ट्रीट किया जाना चाहिए, उस पॉलिटिकल राइट पे अंबेडकर ने नो डाउट सर उन्होंने बहुत काम किया है. सर पूरी तरीके से तो नहीं हुआ है, लेकिन पहले से तो बहुत बेटर है सर. यस सर यस सर कौन सॉरी सर यस आज का नहीं सर, आज का नहीं पढ़ा मैंने. यस सर यस सर कौन सा बैंड सर ये एग्जैक्टली तो मुझे नहीं पता, बट जो बैंड्स यूज़ किए जाते हैं वो फ्रीक्वेंसी के ट्रांसफ़र के लिए किए जाते हैं सर. कि जो एक तरीके से सैटेलाइट से डेटा या एक स्टेशन से लेता है और दूसरे स्टेशन पे सैटेलाइट उन्हीं बैंड के थ्रू उस फ्रीक्वेंसी के थ्रू देता है. सर बेस्ट कौन सा है सर इसका मुझे आइडिया नहीं कि बेस्ट कौन सा है. सर IRNSS है रिमोट सेंसिंग के लिए, इंडियन रीजनल नेविगेशन सेट. सर सॉरी सर आई एम कन्फ्यूज सर, आई गेस यस सर नॉट क्लियर. नहीं यस सर यस सर सॉरी सर हेरिटेज आर्क यस सर ये एक टूरिज्म प्रोजेक्ट है यूपी और राजस्थान गवर्नमेंट का साथ में, जिसमें जयपुर, फतेहपुर सीकरी और आगरा इन्वॉल्व हैं. ये एक टूरिज्म सर्किट है सर. यस सर सर अभी शायद आपने बोला तो शायद इतना श्योर नहीं हूँ, बट मुझे जहाँ तक है सर यही है. आई मीन यस सर उत्तर प्रदेश नहीं देखा तो इंडिया नहीं देखा, ये उत्तर प्रदेश टूरिज्म की टैगलाइन है और सर ये सही भी है. यस सर सर अगर हम किसी भी सेंट्रल एजेंसी या फिर कोई स्टेट एजेंसी में देखें तो ऐसा कुछ हमें लीगली लव जिहाद का कोई केस दिखता नहीं है जहाँ पे किसी सेंट्रल एजेंसी ने बोला हो कि ये लव जिहाद का केस है. बट ये मीडिया में थोड़ा पिछले 3-4 सालों से ज़्यादा वर्ड सुनने में मिल रहा है लव जिहाद, जहाँ पे एक दूसरे रिलीजन का लड़का या दूसरे रिलीजन की लड़की आपस में शादी करते हैं या उनका उनका मैरिज होती है. तो
तो ये पिछले 3-4 सालों में मीडिया में बढ़ाया हुआ ज़्यादा टर्म है, लेकिन अभी जो रिसेंट हम जो बल्लभगढ़ में जो निकिता तोमर वाला जो केस हुआ सर, उसमें कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं इसमें थोड़ी बहुत सच्चाई तो हो सकती है सर। ये बिल्कुल ऐसा भी नहीं है कि ये लफ्जियात एग्जिस्ट नहीं करता। यस सर, इसका मतलब ये है कि सर जो बेसिकली मेल ज़्यादा आई मीन लड़कियों से शादी करने के लिए उनको रिलीजियस कन्वर्जन के लिए ज़्यादा एक तरीके से फोर्स करते हैं, प्रेशराइज़ करते हैं। यस सर, बेसिकली मेल ही होता है जो ज़्यादातर केसेस में, मैं ये नहीं कह रहा, मोस्ट इन मोस्ट ऑफ द केसेस दे आर मेल हु फोर्सेस और प्रेशराइज द फीमेल कैंडिडेट टू यू नो टू कन्वर्ट हर रिलीजन टू गेट मैरिड। लव जी हाँ सर, वही लव करते हैं एक्चुअली, फिर जब यस सर, जिहाद एक्चुअली कन्वर्जन का टर्म है, बेसिकली इस्लामिस्ट के कॉन्टेक्स्ट में यूज़ होता है कि जब वो अपना इस्लामिस्ट जो उनका जो दायरा है वो उसको बढ़ाना चाहते हैं, तो वो चीज़ जिहाद कहलाती है सर, कि वो अपने इस्लामिस्ट दायरे को बढ़ाना चाहते हैं। तो सर इज़ अ रिटायर्ड एग्जीक्यूटिव इंजीनियर। यस सर, यस सर, सर मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा तो सेफ्टी और लॉ एंड ऑर्डर पे वर्क करना ज़्यादा ज़रूरी है। जो इनफैक्ट जो फॉरेन टूरिस्ट जो आगरा में आते हैं, कई बार उनके साथ सर आए दिन आपको रीजनल न्यूज़पेपर्स में ये पढ़ने को मिल जाता है कि उनके साथ कोई वारदात होती रहती है या कुछ भी ऐसी घटनाएँ होती रहती हैं। तो लॉ एंड ऑर्डर की मुझे लगता है कि अगर इस पर ज़्यादा काम किया जाएगा और फॉरेन टूरिस्ट ये सेफ़ फील करने लग जाएंगे कि वो आगरा में आते हैं तो बिल्कुल सेफ़ हैं, तो मुझे लगता है और ज़्यादा ही हमारे पास, क्योंकि सर ताजमहल तो है ही, वो वर्ल्ड के वंडर्स में आता है, तो टूरिज़्म अगर कोई भी फॉरेन टूरिस्ट आएगा तो मोस्ट प्रॉब्ली वो आगरा में तो एक बार ज़रूर आएगा। तो अगर हम इस पर थोड़ा सा काम करेंगे तो और ज़्यादा लोगों में ताजमहल का प्रमुख सर आई डोंट रिमेम्बर द नेम एग्जैक्टली सर। यस सर, आई हैव हर्ड सर बट आई एम नॉट एबल टू रिकॉल इट सर राइट नाउ। यस सर, यस सर, यस सर, हाँ सर मुझे ऐसा नहीं लगता कि ज़्यादा नाटो की तरफ भी टिल्ट हो रहा है या अपना नॉन अलाइनमेंट का मूवमेंट। आजकल सर अगर हम थोड़ा वर्ल्ड जियोपॉलिटिक्स में देखें तो चाइना काफ़ी अग्रेसिव हो रहा है, साउथ चाइना सी में भी और हर जगह, तो उसको काउंटर करने के लिए आजकल एक नया टर्म और एक मिनी लिटरलिज्म एक चीज़ चल रही है, जो कि छोटे ग्रुप्स और पावरफुल ग्रुप्स जो कि किसी कंट्री की अग्रेसिवनेस को काउंटर कर सकें। तो सर क्वाड एक ऐसा ग्रुप है, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान और यूएस का, जो कि चाइना की अग्रेसिवनेस को काउंटर करने के लिए काफ़ी ज़रूरी है। तो इस बार भी हमने रिसेंटली देखा ऑस्ट्रेलिया को पहली बार मलाबार एक्सरसाइज में इंक्लूड किया गया, तो मुझे लगता है चाइना की अग्रेसिवनेस को असर्ट करने के लिए ये एक्सरसाइज काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और रही बात सर नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट की, तो वो हमारी फॉरेन पॉलिसी में हमेशा से है, मुझे नहीं लगता कुछ हम नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट के से अलग कुछ हट रहे हैं और नाटो की तरफ ज़्यादा जा रहे हैं, बल्कि ये चाइना को बैलेंस करने का एक तरीका है हमारा। यस सर, सर एक स्टेप तो फॉरवर्ड हो ही सकता है अगर हम इतने और पावरफुल कंट्रीज़ के साथ, ऑस्ट्रेलिया इज़ अ पावरफुल कंट्री इन द इंडियन ओशियन रीजन एंड सो इज़ जापान एंड द यूनाइटेड स्टेट्स, अगर हम उनके साथ मिलके एक्सरसाइज कर रहे हैं और भी कई जो 2+2 डायलॉग भी हमने यूएस और ऑस्ट्रेलिया के साथ सर सबसे पहले तो हमें सिक्योरिटी ही देखनी पड़ेगी सर, सबसे ज़्यादा खतरा हमको, तो इसीलिए तो सर हमें मिनी लेटरल ग्रुप्स की ज़रूरत है कि हम इनके साथ मिनी लेटरल ग्रुप सच ए स्क्वाड, इन ग्रुप्स की हमें ज़रूरत है और कंट्रीज़ की हमें ज़रूरत है। हम वन ऑन वन नेक टू नेक फाइट नहीं कर सकते चाइना से, तो हमें और कंट्रीज़ की इसलिए ज़रूरत है कि हम उसको थोड़ा सर सर मुझे लगता है कि पिछले
3-4 सालों में सिंस द टाइम प्राइम मिनिस्टर मोदी हैज़ कम टू द पावर, मुझे लगता है हमारे यूएस के साथ ज़्यादा अच्छे रिलेशंस हुए हैं. हाँ ये सर, बट बिडेन भी है, मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा फॉरेन पॉलिसी में डिफरेंस आने वाला है इससे. सर फॉरेन पॉलिसी तो मुझे नहीं लगता इतनी ज़्यादा रही होगी, क्योंकि सर इकनॉमी के साथ साथ हमारा लेकिन सर हमने बेका और लेमोआ जैसे और भी एग्रीमेंट साइन किए हैं उन अमेरिका के साथ. तो यस सर, हाँ सर, पहला तो ये कि हमने रशिया से टिल्ट हटा के यूएस की तरफ टिल्ट किया है. पहले हम रशिया पे ज़्यादा इंक्लाइंड थे, सबसे ज़्यादा हम ओके सर. सर मुझे लगता है जो अग्रेसिवनेस जो आज हम देखने को मिल रही है कि इंडिया के लिए भी, इंडिया को हमेशा से एज अ डेवलपिंग कंट्री हमें हमेशा से मार्केट की तरह देखा गया है वर्ल्ड जियोपॉलिटिक्स में, वो चीज़ मुझे लगता है कि पिछले 5-6 सालों में चेंज हुई है. अब हमें एक पावर की तरह देखा जाता है और चाइना को काउंटर करने के लिए सारी जो बड़ी बड़ी कंट्रीज़ हैं, इवन यूरोपियन यूनियन या यूएस या रशिया, वो इंडिया को एक बहुत अच्छा मेंबर मानती हैं चाइना के असर्टिवनेस को काउंटर करने के लिए. यस सर. सर इसका अर्थ होता है बेसिकली एस्पिरेशन, किसी चीज़ की इच्छा होना बहुत मन से. सर वो भी अभिलाष और अभिलाषा का मतलब सेम है. यस सर. सर मुझे लगता है इच्छाएं ना हो तो आप जीवन जी ही नहीं सकते हैं. आपको इच्छा होना तो ज़रूरी है. आपको अगर कुछ भी करना है, कुछ भी करने के लिए आपको इवन खाना खाने के लिए भी आपको इच्छा की ज़रूरत होती है. अगर आपकी इच्छा नहीं करी तो आप खाना भी नहीं खाओगे, आप चलोगे भी नहीं. तो इच्छा तो सर पूरी लाइफ ही उस पर बेस्ड है. सर मुझे नहीं लगता कोई है, इनफाइनाइट है. नहीं सर, आपकी इच्छा कुछ भी हो सकती है. मंगलयान पे जाने की, जुपिटर पे जाने की, दूसरी गैलेक्सी में जाने की इच्छाएं आपकी कुछ भी हो सकती हैं. सर नेगेटिव इम्पैक्ट भी है. कई बार हमें गलत इच्छा हो जाती है कि मुझे जाके किसी को मारना है इनफैक्ट, तो वो चीज़ वहाँ पर गलत भी है. सर इच्छा तो कैसी भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है, पॉजिटिव भी हो सकती है. यस सर. यस सर. सर मैंने 2013 के जस्ट आफ्टर कंप्लीटिंग माय बीटेक आई स्टार्टेड प्रिपेयरिंग फॉर सिविल सर्विसेज. एंड सर उसके बाद 2014 में आई गॉट इनटू जेएनयू. जेएनयू में मैंने मास्टर्स में मेरा एनरोलमेंट हुआ था. देन आफ्टर दैट मैंने एक साल थर्ड सर फिलोसफी सर कंप्लीट नहीं किया था मैंने. एक्चुअली जब मैं जेएनयू में पहुंचा तो आई गॉट माई सेल्फ एसोसिएटेड विद वन ऑफ द पॉलिटिकल पार्टीज एंड आई कंटेस्टेड इलेक्शंस एज वेल. सो मैं पॉलिटिक्स में काफ़ी चला गया था और मुझे ऐसा लगा कि मैं ना ही अपनी मास्टर्स ठीक से कर पा रहा हूँ, ना ही सिविल सर्विसेज. आई थॉट कि मैं सर दो नाव में एक साथ चल रहा हूँ. तो मुझे लगा कि मुझे एक डायरेक्शन पकड़ना चाहिए. या सर परिवार में ऐसा तो इकोनॉमिकली तो कोई योगदान नहीं दिया, बट हाँ सर जो घर के जो और डिसीजंस होते हैं उसमें मैं बिल्कुल अपना योगदान देता हूँ. यस सर. हाँ सर कभी कभी लगता भी है, लेकिन वो बिल्कुल रिटायर्ड नहीं, ऐसा नहीं वो खाली बैठे हैं. ही इज़ ऑल्सो वर्किंग, ही हैज़ अ फर्म, ही हैज़ अ कंस्ट्रक्शन फर्म ही रन्स. तो मुझे नहीं लगता इतना ज़्यादा इकोनॉमिकली प्रेशर कुछ ज़्यादा पड़ रहा है. वैसे भी सर मैं ज़्यादा नहीं लेता हूँ मतलब. यस सर. अंदर और बाहर में क्या अंतर है? सर जब आप ताजमहल से बाहर आते हो, अंदर जाते हो तो आपका दिमाग खाली होता है, और जब आप बाहर आते हो तो बस सर ताजमहल का ही चित्र आपके दिमाग में रहता है एटलीस्ट 15-20 मिनट्स तक. सच इज़ द मेसमराइजिंग ब्यूटी ऑफ दैट बिल्डिंग. नहीं सर ऐसा नहीं है, राजनीति नहीं चमका. मैं चमका भी सर, मैंने अच्छा किया था. नहीं सर मुझे ऐसा फील हुआ कि मुझे इस नहीं, एक्चुअली सर आउट ऑफ इंटरेस्ट मैंने पॉलिटिक्स ज्वाइन कर ली थी. मेरा जो सर अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ABVP.
यस सर। सर नहीं है इसलिए तो स्पेशली जिस स्कूल में मैं था, स्कूल ऑफ सोशल साइंसेज, उसमें तो बिल्कुल भी नहीं था। इनफैक्ट मेरे आने से पहले पिछले 3-4 साल से कोई कैंडिडेट भी काउंसलर के लिए नहीं उतरा था, और आई वॉज द फर्स्ट वन इन 3-4 ईयर। नहीं सर, मैं हार गया था, बट मैंने काफ़ी वोट गैदर किया। हाँ सर, सतलज में। यस सर, विंध्याचल। यस सर, कावेरी है। कावेरी क्यों सर? जब हम इलेक्शन कैंपेन करने जाते थे तो सिर्फ कावेरी ऐसा हॉस्टल हुआ करता था जिसमें मैंने देखा कि जो मैस होती है, मैस में सर 3 आपकी रोज होती हैं, तो जब आप एंटर करते हैं तो उस जो आपकी पॉलिटिकल आइडियोलॉजी है उसी हिसाब से लोग वहाँ पे बैठा करते थे। राइट वाली बेंच पे राइटिस्ट बैठेंगे, सेंटर वाली बेंच पे सेंटर, बाकी किसी हॉस्टल में सर ऐसा नहीं है। तो वहाँ पे थोड़ा पॉलिटिकल पॉलिटिक्स ज़्यादा है कावेरी में, मैं कहूँगा। सर गंगा ढाबा पे तो सर सारे के सारे जो प्रोटेस्ट होते हैं वो एडमिन से शुरू होते हैं, एडमिन ब्लॉक से, और गंगा ढाबा पे आके ख़त्म होते हैं। तो सर बदनाम मुझे लगता है कि उस इंसिडेंट कन्हैया कुमार वाले एपिसोड के बाद से ज़्यादा हो गया। अर्लियर तो वो एक बदनाम नहीं था, इनफैक्ट उसको अच्छी तरीके से देखा। सर कन्हैया कुमार इज अ गुड लीडर, ही टॉक्स गुड, आई मीन ही हैज़ अ पब्लिक आउटरीच, वो लोगों से ज़्यादा अच्छा कनेक्ट कर पाता है, स्पेशली वो बिहार। सॉरी सर, देशद्रोही तो मैं नहीं कहूँगा सर, वो ऐसा नहीं है कि उस टाइम वो था भी नहीं वहाँ पे प्रेजेंट। मैंने सर वो इंसिडेंट अपनी आंखों के सामने होता हुआ देखा था, मुझे नहीं लगा था वो इतना बड़ा इंसिडेंट हो जाएगा कि वो नेशनल नहीं, नहीं क्योंकि यस सर बोलते हैं, लेकिन सर वो वहाँ पे था नहीं एक्चुअली। जो मैंने देखा, मैं उस इंसिडेंट पे था, वहीं पे प्रेजेंट था, तो वो एक्चुअली बाद में आया था, वो उस प्रोटेस्ट का पार्ट भी नहीं था वो।